का ये रंग था, ये नर्म लहजा था। लेकिन गजल दोस्तों आज पुरानी रवायत से हटकर एक अपने अपने नए रास्ते तलाश कर रही है कि शायर कहता है कि आए सावन का महीना तो गजल होती है, पास बैठी हो हसीना तो गजल होती है, और नीले आंखों के समंदर में धड़कते दिल का डूब जाता है सफीना तो गजल होती है, और काम करते हुए मजदूर की पेशानी से जब टपकता है पसीना तो गजल होती है। गजल के मुख्तलिफ रंग हमारे दरमियान, हमारे बीच एक ऐसा शायर जिसका ताल्लुक खंडवा से है, आज हिंदुस्तान के मुशायरे कवि सम्मेलन दोनों दुनिया की जरूरत बन चुका है। हमारे आपके दरमियान के मदामीन को बड़ी खूबसूरती से शायरी में दम करने की सलाहियत रखता है, जिसे कायनाते अदब सुफियान काजी के नाम से जानते हैं। वो आए और अपनी फिक्र का नतीजा पेश करें जनाब सुफियान काजी, और आप उनका इस्तकबाल पुरजोर तालीम करें। सुफियान काजी सदर साहब से इजाज़त चाहता हूँ, और जफ़र साहब सामने बैठे हैं, हमारे नवेद भाई, शोएब भाई और तमाम अहले ज़ौक़ हज़रात सामने हैं, इसाक़ असर साहब हैं, आरिफ भाई हैं। एक मतले से अपनी बात शुरू करता हूँ कि ये बात कहती है दुनिया तेरे हवाले से, ये बात कहती है दुनिया तेरे हवाले से, ये बात कहती है दुनिया तेरे हवाले से, तेरी चमक है किसी और के उजाले से। वाह वाह वाह, अच्छा मतलब भाई सुफियान, क्या खूब मतलब, वाह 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 वाह। जी शुक्रिया मोहब्बत आलिफ भाई कि ये बात कहती है दुनिया तेरे हवाले से, तेरी चमक है किसी और के उजाले से, बेशक तेरी चमक है किसी और के उजाले से। एक मतलब एक शेर और हाजिर करता हूँ कि हम अपनी पहचान वहीं पर खोते हैं, हम अपनी पहचान वहीं पर खोते हैं, हम अपनी पहचान वहीं पर खोते हैं, भीड़ का हिस्सा बनकर जब खुश होते हैं। क्या खूब तो कि हम अपनी पहचान वहीं पर खोते हैं, भीड़ का हिस्सा बनकर जब खुश होते हैं, हम जैसे लोगों के लिए इस दुनिया में पीछे मंजिल आगे रास्ते होते हैं। जी शुक्रिया। हम जैसे लोगों के लिए इस दुनिया में पीछे मंजिल आगे रास्ते होते हैं। और एक गजल के दो चार शेर और सुने के ख्वाहिश तो बस अपने पर फैलाती है, ख्वाहिश तो बस अपने पर फैलाती है, मेहनत ही इंसान को आगे लाती है। बेशक वाह वाह। ख्वाहिश तो बस अपने पर फैलाती है, मेहनत ही इंसान को आगे लाती है, उठ के धरा से मंच तलक जाने की चाह। सारे फनकार लोग बैठे चाहूंगा कि ख्वाहिश तो बस अपने पर फैलाती है, मेहनत ही इंसान को आगे लाती है, उठ के धरा से मंच तलक जाने की चाह, जाने कितनों का जीवन खा जाती है। शुक्रिया को उठ के धरा से मंच तलक जाने की चाह, जाने कितनों का जीवन खा जाती है। यूं तो है स्टेज की दूरी 20 कदम, यूं तो है स्टेज की दूरी 20 कदम, लेकिन सालों साल सफर करवाती है। कि यूं तो है स्टेज की दूरी 20 कदम, लेकिन सालों साल सफर करवाती है। उम्र के पांव धीरे धीरे बढ़ते हैं, उम्र के पांव धीरे धीरे बढ़ते हैं, उम्र के पांव धीरे धीरे बढ़ते हैं, वक्त की चादर छोटी होती जाती है। जी शुक्रिया। कि उम्र के पांव धीरे धीरे बढ़ते हैं, वक्त की चादर छोटी होती जाती है, बरसों खुद पर मेहनत करनी पड़ती है, बरसों खुद पर मेहनत करनी पड़ती है, बरसों खुद पर मेहनत करनी पड़ती है, बरसों में किरदार से खुशबू आती है। जी शुक्रिया नवाजिश। जी शुक्रिया के बरसों, जी शुक्रिया के बरसों खुद पर मेहनत करनी पड़ती है, बरसों में किरदार से खुशबू आती है, बरसों में किरदार से खुशबू आती है, अपनापन ही प्यार को जिंदा रखता है। बेशक अपनापन ही प्यार को जिंदा रखता है,
ये जज्बा ईसार को जिंदा रखता है। वाह वाह। अपनापन ही प्यार को जिंदा रखता है, ये जज्बा ईसार को जिंदा रखता है। होती है पहचान हुनर से दुनिया में, अपना फन फनकार को जिंदा रखता है। वाह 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 वाह। होती है पहचान हुनर से दुनिया में, अपना फन फनकार को जिंदा रखता है। और अपना फन फनकार को जिंदा रखता है जिसने अपने वक्त की कीमत समझी है। वक्त उसी किरदार को जिंदा रखता है। भाई वाह वाह वाह। अपने वक्त की कीमत समझी है, वक्त उसी किरदार को जिंदा रखता है। मरते हैं किरदार बहुत से रोजाना, लेकिन वो संसार को जिंदा रखता है। मरते हैं किरदार बहुत से रोजाना, लेकिन वो संसार को जिंदा रखता है। जोंक को जैसे खून पिलाता हो हरदम, जोंक को जैसे खून पिलाता हो हरदम, मुफलिस साहूकार को जिंदा रखता है। जोंक को जैसे खून पिलाता हो हरदम, मुफलिस साहूकार को जिंदा रखता है। जी शुक्रिया कि मुफलिस साहूकार को जिंदा रखता है। एक गजल की और सुन लें। इस मिजाज की मैं गजल कम पढ़ता हूँ, लेकिन सुन लें कि तुम्हारा जिक्र अगर तकवीयत है इस दिल की, तुम्हारा जिक्र अगर तकवीयत है इस दिल की, तुम्हारा जिक्र अगर तकवीयत है इस दिल की, तो खुद बताओ कि क्या अहमियत है इस दिल की। वाह। तुम्हारा जिक्र अगर तकवीयत है इस दिल की, तो खुद बताओ कि क्या अहमियत है इस दिल की। अब इस शेर पे एक एक शख्स की तवज्जो चाहूंगा कि तुम्हारा जिक्र अगर तकवीयत है इस दिल की, तो खुद बताओ कि क्या अहमियत है इस दिल की। तेरे मिलन की रुतें खर्च करके बैठा हूँ, तेरी मिलन की रुतें खर्च करके। तुम्हारा जिक्र अगर तो तकवीयत है इस दिल की, तो खुद बताओ कि क्या अहमियत है इस दिल की। तुम्हारा जिक्र अगर तकवीयत है इस दिल की, तेरे मिलन की रुतें खर्च करके बैठा हूँ, कि तेरा हिज्र ही अब मिल्कियत है इस दिल की। वाह भाई वाह वाह। जी शुक्रिया कि तेरे मिलन की रुतें खर्च करके बैठा हूँ, कि तेरा हिज्र ही अब मिल्कियत है इस दिल की। कई दिनों से किसी काम में नहीं लगता, कई दिनों से यही कैफियत है इस दिल की। जी शुक्रिया कि कई दिनों से किसी काम में नहीं लगता, कई दिनों से किसी काम में नहीं लगता, कई दिनों से यही कैफियत है इस दिल की। कई दिनों में तो ये गम से रूशनास हुआ, कई दिनों में तो ये गम से रूशनास हुआ, कई दिनों में हुई तरबियत है इस दिल की। जी शुक्रिया। कई दिनों में तो ये गम से रूशनास हुआ, कई दिनों में हुई तरबियत है इस दिल की, कई दिनों में हुई तरबियत है इस दिल की। किसी भी कांच के टुकड़े की तरह तोड़ो तुम, किसी भी कांच के टुकड़े की तरह तोड़ो तुम, तुम्हारे सामने क्या हैसियत है इस दिल की। किसी भी कांच के टुकड़े की तरह तोड़ो तुम, तुम्हारे सामने क्या हैसियत है इस दिल की। हमारे पास तो रहने को एक मकान भी नहीं, हमारे पास तो रहने को एक मकान भी नहीं, तुम्हारे पास मगर शहरियत है इस दिल की। हमारे पास तो रहने को एक मकान भी नहीं। जी शुक्रिया। हमारे पास तो रहने को एक हमारे पास तो रहने को एक मकान भी नहीं, तुम्हारे पास मगर शहरियत है इस दिल की, तुम्हारे पास मगर शहरियत है इस दिल की। जब खाक जिंदगी में बहुत छानते हैं हम, अब खाक जिंदगी में बहुत छानते हैं, जब खाक जिंदगी में बहुत छानते हैं हम, मंजिल को तब करीब से पहचानते हैं। वाह वाह वाह। जब खाक जिंदगी में बहुत छानते हैं हम, मंजिल को तब करीब से पहचानते हैं हम एक मानते हैं खुदा को, ये सच तो है, लेकिन खुदा की एक नहीं मानते हैं। जब खाक जिंदगी में बहुत छानते हैं हम, मंजिल को तब करीब से पहचानते हैं हम। हम एक मानते हैं खुदा को, ये सच तो है, लेकिन खुदा की एक नहीं मानते हैं हम। अना अब जिस्म को खाने लगी है, अना अब जिस्म को खाने लगी है, जलन हद से गुजर जाने लगी है। अना अब जिस्म को खाने लगी है, जलन हद से गुजर जाने लगी है। बचा ले हाथ फैलाने से यारब,
जरूरत पांव फैलाने लगी है। वाह वाह जी शुक्रिया के आना अब जिस्म को खाने लगी है, जलन हद से गुजर जाने लगी है, बचा ले हाथ फैलाने से यारब, जरूरत पांव फैलाने लगी है। जरूरत, जी शुक्रिया कि जरूरत पांव फैलाने लगी है और जरूरत पांव फैलाने लगी है और हम अपना वो तौर पुराना भूल गए, एक थाली में मिलकर खाना भूल गए। हम अपना वो तौर पुराना भूल गए, एक थाली में मिलकर खाना भूल गए। गैरों पर तो खूब लुटाया अपनापन, लेकिन हम अपनों से निभाना भूल गए। गैरों पर तो खूब लुटाया अपनापन, लेकिन हम अपनों से निभाना भूल गए। कोशिश की बस हमने अच्छा दिखने की, हम अच्छा किरदार बनाना भूल गए। कोशिश की बस हमने अच्छा दिखने की, हम अच्छा किरदार बनाना भूल गए। बासी खाना रखना फ्रिज में सीख लिया, भूखे पड़ोसी तक पहुंचाना भूल गए। बासी खाना रखना फ्रिज में सीख लिया, भूखे पड़ोसी तक पहुंचाना भूल गए। और 2 से 2.5 मिनट में एक नज्म खत्म होगी। हमारे संतोष जी देखिएगा कि ये पंकज प्रहलाद जी पिछले दिनों एक वृद्धाश्रम ओल्ड एज होम जहां बुजुर्गों को रखा जाता है, वहां जाने का इत्तेफाक हुआ। वहां बुजुर्गों के दर्द को मैंने समझा और एक नज्म कही जिसका उन्वान मैंने रखा मुखाग्नि, जो आखिरी वक्त में चिता पे आग दी जाती है। मुखाग्नि, इसको जहन में रख लें। और 2 या 2.5 मिनट आपसे तवज्जो की दरकार। ये लिखा है उसने ये जीवन का सार कागज पर, जो दिल में था यूं निकाला गुबार कागज पर, लरसते हाथों से ये चश्मे नम से लिखा है, ये बूढ़े बाप ने खत आश्रम से लिखा है। मैं इस भरम में था जिंदा के शान है बेटा, मेरा वकार मेरी आन बान है बेटा, जिगर का टुकड़ा है मेरा जहान है बेटा, तुम जिगर का टुकड़ा है मेरा जहान है बेटा, मैं खुश था तक के मेरा जवान है बेटा, तू मन्नतों का बदल था दुआओं का फल था, लुटाया आज को अपने के तू मेरा कल था, उम्मीदें तुझसे जो बांधी थी चकनाचूर हुई, यूं रफ्ता रफ्ता गलत फहमियां भी दूर हुई, गमों को बांट के होठों को था हंसी देना, सहारा बन के मेरा तुमको था खुशी देना, रखा है तूने मुझे उम्र भर अंधेरे में, कि एक चिराग का था काम रोशनी देना, समझ रहा था बुढ़ापे का तू सहारा है, तू मेरी लाठी है आंखों का मेरी तारा है, खुशी जो देगा उसी को तू दर्द बांटेगा, जो साया देगा उसी पेड़ को तू काटेगा, बजाय सेवा के सेवक बना दिया मुझको, खुशी के मौकों पे अक्सर भुला दिया मुझको, बजाय प्यार के तकलीफ दी सदा तूने, मैं अपने जिस्म को तुझको न दूंगा छूने, उजाला देना था तुझको था रोशनी देना, मगर दिए का था एक काम आग भी देना, तमाम उम्र जलाया है तूने बेटा, मैं मर गया तो मुझे मत मुखाग्नि देना।